दोस्तों आदाब, सलाम, नमस्कार। दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अटारी ब्रदर। जिन भाइयों ने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले और घंटी के बटन को भी प्रेस कर ले, जिससे नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कब्ज और पेट की समस्या के लिए। ये कब्ज कैसे दूर होगा प्राकृतिक तरीके से, और पेट की समस्या प्राकृतिक तरीके से कैसे हम ठीक करते हैं, तो इसके लिए हम आपके लिए एक साधारण सा प्राकृतिक घरेलू उपचार लेकर आए हैं। तो इसे आप बनाएं और फ़ायदा उठाएं। इसमें आपको सामग्री लेनी है: एक टमाटर, जीरा 1 चम्मच, सौंठ आधा चम्मच, काला नमक थोड़ा सा स्वाद के अनुसार, काली मिर्च पिसी हुई 7-8 पिसी हुई काली मिर्च, और टमाटर के अलावा ये सभी अच्छे से पीस ले। फिर टमाटर को हल्का सा भून लेवे, फिर उसको 2 हिस्सों में काट कर उस पर ये पिसा हुआ मसाला डालकर सोते समय धीरे धीरे चूसें। 3 से 4 दिन ऐसा करने से कब्ज ठीक होने लगती है, पेट में आराम होने लगता है, और भी बहुत सी बीमारी पेट की चली जाती है। गैस नहीं बनता, कब्ज को दूर करता है और खून भी बनने लगता है दोस्तों। इसके अलावा पुरानी खांसी का साधारण इलाज के लिए इसमें आप सामग्री ले: अमरूद 1 अदद, सेंधा नमक और काली मिर्च अपने स्वाद के अनुसार। अब इसे तरीका क्या है इसे बनाने का? सबसे पहले आप अमरूद ले 1 अदद, वो न कच्चा हो और न ही ज़्यादा पका हुआ हो। उसको लेकर अंगारों में 4-5 मिनट तक भून ले। भूनने के बाद उनको काट कर उस पर स्वाद के अनुसार काला नमक और काली मिर्च पाउडर लगाकर रात्रि में सोते टाइम व सुबह में भूखे पेट यानी खाली पेट खाने से पुरानी खांसी का बलगम भी बाहर आकर ठीक हो जाएंगे। अगर आपको किसी बीमारी का इलाज करवाना है तो आप अपनी बीमारी के बारे में बताकर या परेशानी के बारे में बताकर आयुर्वेद औषधि मंगवा सकते हैं। किसी भी जानकारी के लिए या ट्रीटमेंट के लिए आप पहले हमें अपनी प्रॉब्लम व्हाट्सएप कर दीजिए और समय मिलते ही हम आपको जवाब देंगे। सभी सुखी रहे, निरोगी रहे। तो दोस्तों हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करवाएं अपने दोस्तों से, अपने ग्रुपों में शेयर करें। तो दोस्तों इसी के साथ हम चलते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आदाब, सलाम, नमस्कार।